Let's learn about basic circuit rules, that is Kirchhoff's rules. First is point or junction or current rule. Now the principle is based on conservation of charge. That is, under steady state of electrical conduction, charges cannot accumulate in any part of the junction. So the statement of the law is algebraic sum of currents reaching a point or junction is zero. Or in other way, we can say at any junction, the sum of the currents entering or reaching the junction is equal to the sum of the currents leaving the junction. So this rule, it is based on conservation of charge. Kisi part mein, in any part of the conductor, when electrical conduction is there steady state, no accumulation of charge should be there. Now see this condition. This is junction and three wires it has been connected. Now for this wire, the current I1 is reaching toward the junction, I2 is leaving from the junction in the second wire. And for the third wire, current is reaching again I3. Now for algebraic sum, reaching and leaving has to be assigned positive and negative signs. So algebraic sum ka matlab hai, in a proper sign ke saath likh kar hume add karke zero karna padega. Like, yahan pe reaching current hai I1 and I3, so positive sign has to be assigned. Leaving hai I2, negative sign has to be assigned. So I1 plus minus I2 plus I3 should be 0. That is the meaning of algebraic sum. And another way, sum of the reaching current, these two are reaching currents. Sum of the reaching current is I1 plus I3. And sum of the leaving current, only one leaving current is mein, that is I2. So I1 plus I3 should be balancing I2. Now take this example. इस यहाँ पे एक सर्किट है जिसमें देर आर बेसिकली टू जंक्शंस एंड फोर वायर्स. इस चौथे वायर में हमें करंट पता करना है. वी हैव टू फाइंड द करंट इन द फोर्थ वायर. नाउ हाउ टू टैकल द सिचुएशन. फर्स्ट ऑफ ऑल, इस जंक्शन में, एट जंक्शन J1, देर आर टू करंट्स विच आर रीचिंग. सो 2 and 3 एम्पियर रीचिंग, आई बी द करंट लिविंग. सो बैलेंसिंग वी कैन हैव 5 एम्पियर करंट यहाँ से लिविंग है. Now this current is rushing towards the junction J2. So J2 per 5 ampere is reaching and 6 ampere is leaving. Let us take I dash be the current, jo ki hume nikalna hai. I dash is reaching current. So I dash plus 5, these two are reaching, should be balancing sum, that is equals to 6 ampere, which is leaving. So yahan se I dash hume milega 1 ampere and we are getting positive result, means the direction we have assumed is perfect. So the fourth wire is having 1 ampere current, it is toward the junction. Now take another example. This is a circuit given to us. X or Y ke beech hume potential difference nikalna hai. Resistance, cell, aur yahan pe ek junction bataya gaya hai. Current given at 3 ampere, 1 ampere. Now first of all, applying junction rule at this junction J, we can easily have the current 2 ampere here. As 3 ampere is reaching and out of which 1 is leaving, another leaving current should be 2 ampere. सबसे पहले ये करंट हमें डिसाइड करना पड़ेगा. देन चारों एलिमेंट्स में वी हैव टू ड्रॉ पोटेंशियल एरोस. जैसे कि इसमें करंट 3 एम्पियर है टुवर्ड्स राइट और 6 ओम रेजिस्टेंस है. सो अपोजिट टू द करंट 18 वोल्ट एरो लगेगा. इसमें करंट हमने एस्टिमेट कर लिया 2 एम्पियर टुवर्ड्स राइट है और 2 ओम इसका रेजिस्टेंस है. करंट इनटू रेजिस्टेंस इज 4 वोल्ट, अपोजिट टू द करंट फ्लो होगा. और सेल्स के अक्रॉस इरेस्पेक्टिव ऑफ करंट मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, हमेशा नेगेटिव से पॉजिटिव के बीच ईएमएफ हमें शो करना है. सो एक्स और वाई के बीच देर आर ऑन दिस लाइन देर आर 4 एलिमेंट्स. इन चारों में हमने एरो ड्रॉ कर लिया. नाउ व्हेन वी आर मूविंग अलोंग दिस लाइन, सी दिस 18 एंड 7 एंड 4, दीज 3 आर अपोजिंग अस एज वी आर मूविंग टुवर्ड्स राइट. लेकिन 3 जो है लास्ट में, इट इज सपोर्टिंग अस. सो स्टार्टिंग फ्रॉम पॉइंट एक्स माइनस 18 माइनस 7 माइनस 4, एज दिस 3 आर अपोजिंग अस, प्लस 3 लास्ट में एड होगा क्योंकि इट इज सपोर्टिंग अस. फाइनली विल बी एबल टू रीच पॉइंट वाई. सो वी एक्स माइनस वी वाई, यहां से हमें मिल जाएगा 26 वोल्ट. नाउ कम टू वोल्टेज और लूप रूल. इट्स प्रिंसिपल इज बेस्ड ऑन लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. द स्टेटमेंट इज एल्जेब्रिक सम ऑफ चेंजेस. चेंजेस आर ऑफ टू टाइप, दैट इज पॉजिटिव चेंज, दैट इज ग्रोथ, and negative change, that is decrease. So the algebraic sum of changes in potential around any closed loop involving resistors and cells in the loop is zero. मतलब किसी closed loop में जिसमें electrical resistance या cells है, इसमें ये rule applicable है.
अराउंड द क्लोज लूप हम कह सकते हैं, इफ यू गो अराउंड द क्लोज लूप, नेट गेन इन पोटेंशियल दैट इज पॉजिटिव चेंज मस्ट बी इक्वल्स टू नेट लॉस इन पोटेंशियल दैट इज नेगेटिव चेंज. और वी टू कैन डू अनदर थिंग, सी दिस इज पार्ट ऑफ ए कॉम्प्लेक्स सर्किट, इसमें रेजिस्टेंस है आर वन आर टू और आर थ्री, करस्पॉन्डिंग करंट्स एंड सेल्स के ईएमएफ गिवन है. नाउ हमें क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज एरोज ड्रॉ करने हैं. इसमें करंट है आई वन टूवर्ड्स राइट, तो एरो हो जाएगा इसमें लेफ्ट वर्ड्स. सेल का एरो रहेगा ई वन. इस रेजिस्टेंस में करंट है डाउनवर्ड्स, तो एरो रहेगा अपवर्ड्स. इस रेजिस्टेंस में करंट है डाउनवर्ड्स आई टू, तो एरो रहेगा अपवर्ड्स. सेल का ई एम एफ ई टू इधर रहेगा. अब दिस इज द क्लॉकवाइज सेंस. अब इसमें हमें देखना है कि इन पांच एरोज में से, पांच एलिमेंट्स है तो पांच एरोज आ गए, इनमें से कौन कौन क्लॉकवाइज है. सी दिस इज क्लॉकवाइज, दिस इज क्लॉकवाइज, दीज टू आर क्लॉकवाइज एरोज एंड एंटी क्लॉकवाइज एरोज के ऑपोजिट घूमेंगे तो ये एंटी क्लॉकवाइज है लूप के अंदर, ये एंटी क्लॉकवाइज और ये एंटी क्लॉकवाइज है. सो आई वन आर वन, ई टू एंड आई थ्री आर थ्री, दीज आर एंटी क्लॉकवाइज एरोज. हम और एक तरीके से लिख सकते हैं कि सम ऑफ क्लॉकवाइज एरो शुड बी बैलेंसिंग सम ऑफ एंटी क्लॉकवाइज एरो. सबको एक साथ लाकर ब्रिंग एवरीथिंग ऑन वन साइड एंड मेक इट इक्वल टू जीरो. नाउ इस रूल को हम किसी इस सर्किट में अप्लाई करते हैं. एक एग्जांपल में फाइंड करंट थ्रू दिस 5 ओम रेजिस्टेंस यहाँ पे पूछा गया. इसमें से करंट गिवन है, दो सेल्स हैं और इस 5 ओम में से हमें करंट निकालना है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे बॉक्स के अंदर जो एलिमेंट्स है, एक दो थ्री फोर फाइव, फाइव एलिमेंट्स आर देयर. तो इसमें एरोज क्या क्या होंगे. बैटरीज का तो ईएमएफ के इक्वल, नेगेटिव से पॉजिटिव, नेगेटिव से पॉजिटिव, नेगेटिव से पॉजिटिव, ये जो एरोज हमने ग्रीन इंक से ड्रॉ कर दिया. नाउ फॉर दिस रजिस्टर करंट इज लेफ्ट वर्ड्स 2 एम्पियर, तो एरो हैज टू बी राइट वर्ड्स, दैट इज करंट इनटू रेजिस्टेंस. अब इसमें से लेट अस एज्यूम आई बी द करंट टुवर्ड्स राइट, इसमें से मान लेते हैं करंट टुवर्ड्स राइट है, तो एरो हमने ड्रॉ कर लिया करंट इनटू रेजिस्टेंस 5i. नाउ इसमें से हमें देखना पड़ेगा इनमें से कौन कौन से क्लॉकवाइज एरोज है. सी दिस 10, दिस 5i एंड दिस 4, दे आर इन क्लॉकवाइज सेंस. सम ऑफ क्लॉकवाइज, सम ऑफ एंटी क्लॉकवाइज, ये 18 और 7 एंटी क्लॉकवाइज है, इनको हमने ऐड कर दिया. नाउ वी आर गेटिंग 5i इज इक्वल्स टू 11 एंड फाइनली i इज इक्वल्स टू 2.2. एज द रिजल्ट वी आर गेटिंग इज पॉजिटिव, सो डायरेक्शन वी हैव एज्यूम, जो हमने डायरेक्शन मान लिया था कि राइट वर्ड्स है वो बिल्कुल सही है, इट इज करेक्ट डायरेक्शन.